तुम्हें पता है इन मस्जिदों के मीनारों से जो आवाज गूंजती है अजान की, इसमें एक लफ्ज आता है। सारे लफ्ज तो आपको याद होंगे। अल्लाहु अकबर भी कहा जाता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह भी, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह भी है। उसके बाद एक लफ्ज पुकारता है मुअज्जिन, हय्या अलस सलाह। हय्या अलस सलाह का मतलब होता है आओ नमाज की तरफ, आओ नमाज की तरफ। उसके बाद एक और लफ्ज पुकारता है हय्या अलल फलाह, जिसका माना मालूम है आपको? मुअज्जिन ये कहता आओ कामयाबी की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। टोटल ये दिन में 10 बार मुअज्जिन पुकारता है। फजर में 2 बार, जोहर में 2 बार, असर में 2 बार, मगरिब में 2 बार, ईशा में 2 बार। कितनी मर्तबा पुकारा? 10 बार पुकारा तुम्हें, आओ कामयाबी की तरफ।